क्या आपके भी मोबाइल में साउंड नहीं सुनाई दे रहा है या स्पीकर ख़राब हो गया है, उसमें पानी चला गया है या डस्ट चला गया है? अगर ऐसा है तो आप लोग अपने घर पे ही ठीक कर सकते हैं। उसके लिए मेरे वीडियो में बने रहिए। फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप डाटा से चलाते हो तो डाटा ऑन करिए, वाईफाई यूज करते हैं तो वाईफाई ऑन करिए। फिलहाल हम वाईफाई चलाते हैं तो वाईफाई ऑन कर लिए। उसके बाद गूगल में जाइए। गूगल में जाने के बाद सर्च बार पे यहाँ पे सर्च करिए FIX फिक्स माई स्पीकर, SPEAKER स्पीकर, और सर्च करिए। सर्च करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले वाला ऑप्शन है यहाँ पे फिक्स माई स्पीकर, यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फुल साउंड कर लीजिए और स्पीकर से हाथ हटा लीजिए और ऑन कर दीजिए। ऐसा 3 बार करना है आपको। उसके बाद आप बैक आ जाइए। 100% आपका स्पीकर ठीक हो गया होगा। अगर नहीं हुआ है तो आपका स्पीकर ख़राब है। आप दुकान में जाके स्पीकर बनाइए और दूसरा स्पीकर लगाइए। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।